إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثناء اور خاتم النبیین بشیر و نذیر داعی اللہ سراج منیر محمد ابن عبداللہ پر بے شمار صلاۃ و سلام کے بعد آج ہم انشاءاللہ درس حدیث کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے ابن حجر رحمہ اللہ کی کتاب بلوغ المرام من ادلۃ الاحکام کتاب الصیام سے حدیث نمبر 639 پڑھیں گے. آئیے عربی میں حدیث پڑھتے ہیں. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من زرعه القیء فلا قضاء علیہ ومن استقاء فعلیہ القضاء رواہ الخمسہ واعلہ احمد وقواہ الدارقطنی. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کو از خود قے آ جائے تو اس پر قضا نہیں ہے, جس کو بے اختیار قے آ جائے, جس پر قے غالب ہو جائے, جس کو از خود قے آ جائے بلا اس کے کسی عمل کے, تو اس پر قضا نہیں ہے. اور جو شخص قے کو طلب کرے, عمدن دانستہ جان بوجھ کر کے قے کرے, تو اس کے اوپر قضا ہے. اس حدیث کو روایت کیا ہے خمسہ نے. خمسہ کون کون ہوئے؟ امام ترمذی, امام ابو داؤد, امام نسائی, امام ابن ماجہ اور امام احمد, سنن اربع اور امام احمد. تو یہ پانچ محدثین نے اسے روایت کیا ہے. وَعَلَّهُ احمد اور امام احمد رحمہ اللہ نے اسے معلول قرار دیا ہے, یہ ضعیف ہونے کی طرف اشارہ ہے, انہوں نے اسے ضعیف کہا ہے. وَقَوَّاهُ الدَّارْقُطْنِي لیکن امام دارقطنی نے قوی قرار دیا ہے. گویا یہ حدیث ایسی ہے جس کے صحت و ضعف میں, جس کے کمزور ہونے یا صحیح ہونے میں علماء کا اختلاف ہے. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے دونوں باتوں کو ذکر کر دیا ہے اور گویا وہ تقویت کی طرف مائل ہیں, اسی لیے انہوں نے تقویت کو آخر میں ذکر کیا کہ اگرچہ امام احمد نے اس کی تضعیف کی ہے, اسے معلول قرار دیا ہے, لیکن اس کا قوی ہونا راجح معلوم ہوتا ہے, اسی لیے امام دارقطنی کی تقویت کو آخر میں ذکر کیا. اور بہت سارے محدثین نے اسے صحیح اور قابل قبول قرار دیا ہے. اس میں ہے دو مسئلہ بیان ہوا, یا کہیں گے ایک مسئلہ, ایک مسئلہ اس کی ایک شاخ. ایک مسئلہ یہ ہے کہ اگر کسی کو بے اختیار قے آ جائے حالت صوم میں تو اس پر قضا نہیں ہے, صوم اس کا ٹوٹ جائے گا. صوم ٹوٹ جائے گا تب تو قضا کرنا پڑے گا نا. اگر فرض صوم رکھا ہے اور قے ہو گیا اور ہم کہیں کہ صوم ٹوٹ گیا تب تو قضا کرنا پڑے گا. تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ اس پر قضا نہیں ہے, اس کا مطلب اس کا صوم نہیں ٹوٹا. تو اگر کسی شخص نے فرض صوم رکھا ہے اور اسے بے اختیار قے آ جائے تو اس کا صوم فاسد نہیں ہوا, وہ اپنا صوم مکمل کر لے, اس پر قضا نہیں ہے. اور اگر اس نے جان بوجھ کے قے کیا, عمدن اور دانستہ قے کیا, قے کو طلب کیا, اپنے آپ سے قے کروایا, تو اس کو قضا کرنا ہوگا. آدمی جان بوجھ کے کیسے قے کرتا ہے؟ منہ میں انگلی ڈال کے قے کرے,
या कोई सूंघने वाली चीज जिसको सूंघने से कह आती हो, इतने देर तक सूंघे कि कह आ जाए, या कोई बदतरीन चीज जो निगाह को सख्त नागवार है उसको देखे इतने देर तक देखता रहे कि कह आ जाए, या कोई बुरी चीज जिसको सुन के कह आता हो उसको इतना देर तक सुनता रहे कि कह आ जाए, बहरहाल वो ऐसी हरकत करे, ऐसा अमल करे जिसकी वजह से कह गोया उसने अजखुद किया है, बे इख्तियार उसे कह नहीं हुआ है। अगर उसका अपना अमल दखल है कह करने में, तो फिर सौम टूट जाएगा, सौम फासिद हो जाएगा और उसको उस दिन की कजा करनी होगी। आप इसमें यह देखें, अल्लाह तबारक व तआला की हिकमत देखें इस शरीयत में कि किस तरह से अल्लाह ताला ने चाहा है कि इंसान अपने नफ्स के साथ अदल का मुआमला करे। अल्लाह ने हुक्म दिया कि हम सहरी खाएं और इफ्तारी में जल्दी करें ताकि नफ्स को उसकी हाजत, उसकी ज़रूरत मिल जाए, और जब नफ्स को वो हाजत मिल गई है तो फिर हम उसे बाहर ना निकालें कि नहीं किसी तरह से तय कर दें, और नफ्स का वो हिस्सा जो उसे मिला था अगर वो मैदे में रहता, अगर वो तहलील होता, अगर वो खून बनता तो वो ताकत का ज़रिया बनता, तो जब हमने अपने इख्तियार से उसे निकाल बाहर फेंका तो गोया हमने नफ्स के साथ अदल नहीं किया। लेकिन अगर खुद ब खुद हो जाए, जो चीज़ हमारे अपने इख्तियार में नहीं है, तो फिर गोया हमने कोई गलती नहीं की, और जो गलती हमने नहीं की उसकी हमें सज़ा क्यों दी जाएगी। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह तबारक व तआला को किसी को उसकी वसात से ज़्यादा, उसकी ताकत से ज़्यादा अल्लाह ताला मुकल्लफ़ नहीं करता। तो फिर इसी तरह से बाज़ लोग ये बात उठाते हैं, जैसा कि अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हो की ये रिवायत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने ज़िक्र की है कि सौम टूटता है कोई चीज़ अंदर जाने से, ना कि कोई चीज़ बाहर आने से। तो ये बात जो उन्होंने ज़िक्र की है ये फहम हो सकता है उनका, इस्तिंबात हो सकता है उनका, क्योंकि अक्ल और शुर्ब जिससे सौम की हालत में रोका गया है, अक्ल शुर्ब की बिना पर सौम फासिद होता है, खाने पीने से फासिद होता है, और खाना पीना ये अंदर जाता है। तो इसीलिए अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह उन्होंने गालिबन कहा होगा, या जिसने भी उनकी राय से इत्तेफाक किया, ये कहा कि सौम टूटता है कोई चीज़ अंदर जाने से, बाहर निकालने से नहीं टूटता। लेकिन आप देखें कि शरई उमूर को, तो ये बात कहाँ शरई दलाइल के पर पूरी तरह से फिट है, क्योंकि औरत को जब हैज़ आ जाए, निफास आ जाए, तो हैज़ और निफास अंदर जाता है कि बाहर निकलता है? हैज़ और निफास बाहर निकलता है, और उसके बावजूद हैज़ और निफास आने से सौम बातिल हो जाता है। सौम हैज़ और निफास बेइख्तियार आता है, लेकिन बाज़ वजूह में मुशाबहत है, क्योंकि उसकी वजह से कमज़ोरी का ख़तरा होता है, उसकी बाज़ वजूह से जिमा से भी मुशाबहत है, जिमा में भी तो निकलता है, मनी निकलता है, तो वहाँ भी निकलना पाया जाता है, हैज़ो निफास में भी निकलना पाया जाता है। इसलिए कहा जाए कि निकलने वाली चीज़ों से सौम नहीं टूटता, सिर्फ दाखिल होने वाली चीज़ों से सौम टूटता है, तो ये बात पूरी तरह से फिट नहीं है। बहरहाल अल्लाह ताला ने चाहा कि इंसान अपने नफ्स के साथ अदल का मुआमला करे और नफ्स को उन चीज़ों से महरूम ना करे जानबूझ करके जिसकी अल्लाह तबारक व ताला ने उसकी इजाज़त दी है, नफ्स को खुद से महरूम ना करे। तो सहरी खाए और जो चीज़ें अंदर जा चुकी हैं उसको दानिस्ता तौर पर ना निकाले। इसी तरह से इस हदीस से ये बात भी मालूम होती है कि जो चीज़ ममनू है अगर वो बेइख्तियार हो जाए
हमने जानबूझ के नहीं किया है तो इबादत पर उसका असर नहीं पड़ता। जैसे एहतलाम है, आप जागते बूझते जानते हुए दिन में अगर मनी खारिज करते हैं और अपनी शहवत पूरी करते हैं हाथ के इस्तेमाल से, रगड़ से, या किसी चीज़ पर नज़र गड़ाने से, यहाँ तक कि मनी खारिज हो जाए, या कोई चीज़ सोचते रहने से, या ऐसे मनाजिर देखने से जिसकी वजह से मनी खारिज हो जाती है, अगर कोई ऐसी हरकत करते हैं जो जानबूझ करके जागते बूझते करते हैं तो ये ममनू है, आपने बेख्तियार नहीं बाइख्तियार किया है, इसलिए सौम फासिद हो जाएगा और कज़ा करना पड़ेगा। लेकिन आप सो गए, नींद में हैं और आपने ख्वाब देखे और ख्वाब में आपको मनी खारिज हो गई, बेदार हुए तो आपके कपड़े पर पानी नज़र आया, कपड़ा भीगा हुआ मिला आपको, तो ये बेइख्तियार हुआ है, तो अल्लाह तबारक व तआला ने बेइख्तियार चीज़ आपसे माफ़ कर दिया है और उसकी कज़ा नहीं है। गुस्ल कर लें और अपने सौम को मुकम्मल करें। तो ये अल्लाह तबारक व तआला के हिकमतों में से और रहमतों में से एक रहमत है। हम कुछ चीज़ों को और ले लेते हैं इस ताल्लुक़ से कि इस हदीस में ये बात वाज़ह है कि क़य की दो सूरत है, एक बेख्तियार और एक अज़ ख़ुद अपने अमल से करना। बेख्तियार क़य हो जाए तो सौम नहीं टूटेगा, सौम फासिद नहीं होगा, कज़ा नहीं करना पड़ेगा। और अपने इख्तियार से अगर हम क़य करते हैं, चाहे सूंघ के, चाहे उंगली डाल करके, चाहे कुछ सुन करके, चाहे कुछ देख करके, अपने तौर पर अगर क़य करते हैं तो सौम बातिल हो जाएगा और उस दिन की कज़ा करनी होगी। एक मसला ये है, क्या कलीलो कसीर में फ़र्क किया जाएगा? मुंह भर के क़य आ जाए, आधे मुंह क़य आ जाए, थोड़ा सा क़य आ जाए, तो ज़्यादा क़य हो तो सौम टूट जाए, क़य कम क़य हो तो ना टूटे, नहीं, कोई तफरीक नहीं की जाएगी, इसलिए कि हदीस में कोई फ़र्क नहीं किया गया है, इसलिए हम भी कोई फ़र्क अपनी तरफ से नहीं करेंगे। बाज़ उलमा ने अगरचे ये फ़र्क किया है लेकिन हदीस का मामला अपने आप में वाज़े है और उसमें कलील व कसीर का कोई फ़र्क नहीं किया गया है। हाँ, एक मसला और हो जाता है, एक आदमी क़य करने की कोशिश करता है, उंगली डाल करके क़य करने की कोशिश करता है लेकिन कोई चीज़ बाहर नहीं आती, ओ ओ आवाज़ आती है, हवा निकल जाती है लेकिन कोई क़य नहीं निकलता है। उसने कोशिश की, उसने क़य करना चाहा लेकिन कोई चीज़ बाहर नहीं निकली, तो क्या इससे भी सौम टूट जाएगा? इससे सौम नहीं टूटेगा, इसलिए कि क़य हुआ ही नहीं जिसकी वजह से सौम का टूटना है। तो जिस शख्स को क़य ना हो क़य करने की कोशिश के बावजूद, तो उसका सौम बातिल नहीं होगा और उसको कज़ा की ज़रूरत नहीं होगी। तो ये आज रहा क़य का मसला, मुख्तसर मसला रहा। अगला मसला चूँकि तवील है और उसमें बहुत सारे उस हदीस के अंदर फ़वाइद हैं, हम चाहते हैं वो सारे फ़वाइद इकट्ठा हम उस पर बात करें। आज अगर उस पर बात शुरू करेंगे तो बाज़ फ़वाइद आएंगे और बाज़ फ़वाइद नहीं आएंगे, इसलिए हम इंशाल्लाह उसको कल पर उस दर्स को टाल के रखते हैं। वो है सफ़र की हालत में सौम रखने या ना रखने का मसला। सफ़र में सौम रखना अफजल है या सौम ना रखना अफजल है, किस तरह के सफ़र में सौम रखना हराम होता है, और इस ताल्लुक़ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबे किराम का क्या अमल रहा है, इंशाल्लाह इस पर हम अहादीस कल पढ़ेंगे। तो आज के लिए इतना दर्स बस काफ़ी है और हम बकिया वक्त लेंगे इंशाल्लाह आप लोगों के कमेंट्स देखने में और मशवरा करने में। कल बाज़ भाइयों ने बात कही थी और यकीनन उस पर गौर करने की ज़रूरत है कि हमारे वो भाई जो भारत से या पाकिस्तान से या इन मशरिकी मुल्कों से, जो सऊदी अरब से मशरिक में पढ़ रहे हैं, उनसे ये दर्स सुन रहा है तो उसकी इफ्तारी का वक्त बहुत करीब हो जाता है, लेकिन हमारी अपनी ख्वाहिश और हमारी अपनी सोच ये थी
कि चूंकि 4 बजे का वक्त ऐलान है और हमने जो भी ये दर्स किया है चार साढ़े चार इसी दौरान किया है मुस्तकिल लगभग, तो अगर ये वक्त यूं ही जारी रहता तो लोगों को याद रहना आसान होता। तो लेकिन उन लोगों की बात भी वाजिबी है कि इफ्तारी का वक्त बहुत करीब हो जाता है और बहुत सारे लोग या तो ख़ुद इफ्तारी तैयार करते हैं या अपनी जौजात का हाथ बटाते हैं, और बटाना भी चाहिए, बहुत नेक अमल करते हैं। और इन दिनों में सौम की हालत में गर्मी में चूल्हे के करीब बैठ करके बीवियां जो कुर्बानी देती हैं उन कुर्बानी का ज़बानी भी शुक्र अदा करना चाहिए, उनके लिए दुआ भी करना चाहिए, उनका हाथ भी बटाना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है खैरुकुम ले अहली, तुम में सबसे अच्छा आदमी वो है जो अपने अहलो आयाल के लिए अपने बीवी बच्चों के लिए अच्छा है। तो अगर कोई इफ्तारी बनाने में अपने अहलो आयाल का साथ देता है, हाथ बटाता है, तो बहुत अच्छा काम कर रहा है। और जाहिर बात है अगर ये दर्स चालू हो जाएगा तो एक सूरत तो ये है कि मोबाइल चालू करके किचन ही में रख दे, सुनता भी रहे और हाथ भी बटाता रहे, तो जाहिर बात है कि जहन दोनों तरफ बटता रहेगा। और मा जअलल्लाहु लिरजुलिन मिन क़ल्बैन फ़ी जौफिह, अल्लाह ताला ने किसी मर्द के दिल में मर्द के अंदर दो दिल नहीं बनाया है। अल्लाह ने कहा मर्द के अंदर दो दिल नहीं बनाया है, औरत के अंदर दो दिल हो सकता है, वो कैसे? एक उसका अपना दिल और एक उसके बच्चे का दिल। जिस वक्त उसका बच्चा उसके अंदर होता है उसके अंदर औरत के अंदर दो दिल होता है, एक उसका अपना दिल और एक उसके बच्चे का दिल। और अगर जुड़वा बच्चे हों उससे ज़्यादा बच्चे हों तो कई दिल हो सकते हैं। तो बहरहाल औरत के पास एक से ज़्यादा दिल हो सकते हैं जबकि मर्द के पास सिर्फ एक ही दिल होता है। इसलिए अगर वो किचन में अपनी जौजा का, अपने जोड़े का, अपनी बीवी का और जो है हाथ बटा रहा होगा और वहीं ये वीडियो भी चालू कर लेगा तो दोनों तरफ दिल तो नहीं जा सकता, दिल एक ही है। इसलिए मेरी अपनी राय ये हुई है, आप लोगों का भी मशवरा दरकार है कि थोड़ा सा वक्त पहले कर लेते हैं, 4 के बजाय 3:30 से दर्स कर लेते हैं तो 3:30 से 4:30 तक चला जाएगा, 4:15 तक चला जाएगा, 3:30 से दर्स शुरू कर लेते हैं, शायद हमारे कुछ भाई थोड़ा सा वक्त निकाल सकें। आप लोगों की राय का मुझे इंतज़ार रहेगा, व्हाट्सएप के ज़रिए भी और फेसबुक में भी और मैसेंजर के थ्रू भी और जो भी वसाइल ज़राए आपके पास मौजूद हैं आप अपनी राय खुल करके रखें। और इंशाल्लाह कल हम थोड़ा सा वक्त पहले करेंगे, 3:30 से इंशाल्लाह दर्स करेंगे। अल्लाह से तौफीक का सवाल करते हैं, अल्लाह ताला अपनी तौफीक से नवाजे। कल इंशाल्लाह 3:30 बजे से आप लोग भी याद रखें। और चूंकि मुकाबले के लिए भाई अब्दुल गफूर कैसर साहब ने रास्ता खुला रखा है, सबसे पहले पहुंच करके वो कमेंट में सलाम लिखते हैं, अभी तक उनका रिकॉर्ड तोड़ने के लिए कोई मुकाबले में है तो मुकाबले में आए और देखा जाता है कि कौन उनका रिकॉर्ड तोड़ता है या वही हमेशा अव्वल नंबर पे रहते हैं। तो बहरहाल ये एक मौका है, आइए अब देखते हैं कमेंट्स देखते हैं, अगर कुछ सवालात होते हैं तो उनके जवाब लेते हैं। इसको हम यहाँ से खोलते हैं, ये आया ये आ गया हमारा पेजेस, ये आ गया पेज, ये आ गए आपके कमेंट्स। बड़ा मसला होता है इन चीज़ों के इस्तेमाल में। अल्लाहु अकबर, इसको छोटा कैसे किया जाए।
यहां से देखते हैं। हाँ, यहीं से देखना पड़ेगा लगता है। अब्दुल गफूर कैसर साहब, उसके बाद मोहम्मद शमशीर साहब, सलाम लिखा है दोनों भाइयों ने। बहरहाल रेस में हैं इंशाल्लाह। और ये शमशीर साहब मुमकिन है किसी दिन पहल कर लें। उसके बाद कैसर साहब लिखते हैं, शेख साहब आपको और सभी प्यारे प्यारे भाई बहनों को मोहब्बत, प्यार और दुआओं के साथ खुश आमदेद, मरहबा, अहलन वसहलन। उसके बाद में अबू ज़ैन अलआबिदीन साहब ने सलाम का जवाब दिया है। हसबुल्ला अंसारी साहब ने सलाम लिखा है। हफ्जुल्ला अंसारी साहब ने भी सलाम लिखा है। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। नज़ीर कौसर साहब ने सलाम लिखा है। अकबर अहमद साहब ने सलाम लिखा है। मोहम्मद कासिम साहब ने दुआ लिखी है और लिखा है कि आज आप टाइम से 5 मिनट पहले ही आ गए। नहीं, शायद वक्त पे आया हूँ या मेरी घड़ी तेज़ तो नहीं है, मैं चेक करता हूँ इंशाल्लाह। उसके बाद शाकिर अली साहब ने लिख रहे हैं माशाल्लाह। उसके बाद में माशाल्लाह कैसर साहब लिख रहे हैं, जो भी टाइम रखें हमें मंजूर है माशाल्लाह, बारकल्ला फिक। असबुल्ला अंसारी साहब लिख रहे हैं इंशाल्लाह। अबू ज़ैन अलआबिदीन, हाँ एक राय और आई है कि सिर्फ 15 मिनट आगे करें, 3:30 के बजाय 3:45 से, 3:45 से। एक राय ये भी है भाई, कोई मुकाबला कोई रिकॉर्ड नहीं, बात सिर्फ आपसे प्यार की है। कल मैं सलाम लेट लिखूंगा। खैर में कभी पीछे नहीं हटना चाहिए। बड़ा अच्छा नुक्ता आपने लिखा, तो मैं वो खैर का मसला याद दिला दूं। और माशाल्लाह आप सुनते हैं, फ़ायदा उठाते हैं, तो और लोगों को भी इसके ज़रिए से फ़ायदा हो जाएगा। नेकी के मसले में ईसार नहीं है। आप जब आगे बढ़ करके सबसे पहले सलाम लिखते हैं तो वो आप नेकी में सबसे आगे हैं। आपने लिखा है कि मैं कल लेट से सलाम लिखूंगा, गोया ईसार कर देंगे, ईसार और कुर्बानी, कि दूसरे को मौका दो, दूसरे को आगे बढ़ने दो। नेकी के मसले में ईसार नहीं है। क्या दलील है? हम लोग तो दलील से कोई बात करते हैं ना। नेकी के मसले में ईसार नहीं है। इसकी दलील वो हदीस है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूध पिया, कोई मशरूब था, दूध था या कोई और मशरूब था, आपने पिया, आपके दाएं तरफ अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह उन्हों बैठे थे जो कमसिन बच्चे थे, और आपके बाएं तरफ उम्र दराज लोग, बुजुर्ग लोग बैठे थे। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशरूब पीने के बाद अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह उन्हों से कहा कि अब्दुल्लाह हक तो आपका बनता है, क्योंकि दाएं तरफ से देना चाहिए, तकसीम दाएं तरफ से होनी चाहिए, तो हक तो आपका बनता है, लेकिन दूसरे लोग आपसे ज़्यादा उम्र के हैं, अगर आप इजाज़त दें तो आपकी इजाज़त से मैं अपना बचा हुआ मशरूब, अपना जूठा मुबारक मैं दूसरों को दूं। अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह उन्होंने जवाब दिया था, उनके फहम की दलील है, कितने समझदार थे, फौरन कहा वल्लाही या रसूलल्लाह ला उसिरु बिनसीबी मिनका अहदा, अल्लाह की कसम है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपसे मुझे जो हिस्सा मिल रहा है, जो नसीबा मिल रहा है, जो मेरी किस्मत में आ रहा है, जो मेरा हिस्सा है, मैं ईसार करके दूसरे को दे दूँ? हो नहीं सकता। नेकी में ईसार नहीं हो सकता। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उन्हें दिया। इस हदीस से उलमा ने कई बहुत सारे मसाइल मुस्तंबत किए। एक मसला ये बच्चों की तरबियत का, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज था कि बच्चों को उनका पूरा हक उन्हें बताते थे कि तुम भले बच्चे हो, तुम्हें नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, अगर तुम्हारा हक है तो तुम्हें बताया जाएगा और तुम्हारी अपनी एक मुस्तकिल शख्सियत है, अगर आप इजाज़त दोगे तो आपकी इजाज़त से फिर कोई तसर्रुफ किया जाएगा, इजाज़त नहीं दोगे
तो आप अपने मसले में बाइख्तियार हो। तो इस तरह से बच्चा अपनी एक मुस्तकिल शख्सियत और हैसियत को और अपने मकाम को समझता है और उसी पर बड़ा होता है, तो वो एक जो है शख्सियत रखने वाला होता है, मजबूत शख्सियत रखने वाला होता है। इसी तरह से इससे यह मसला निकाला कि नेकी के मामले में ईसार काबिले तारीफ नहीं है, जैसा कि अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत से सीखा था और इस मसले पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी कद्र की, उन्हें उनका हिस्सा दिया और ये नहीं कहा कि नहीं ईसार कर दो, दूसरे को दे दो। इसीलिए उलमा ने लिखा है कि अगर आप पहली सफ में खड़े हैं, पहली सफ का सवाब ज्यादा है, और एक शख्स बाद में आता है, आप दूसरी सफ में हट जाते हैं और उसको पहली सफ में कर देते हैं, तो ये आप गलती करते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए, नेकी के मसले में ईसार नहीं है। तो कैसर भाई, आपका जज्बा बहुत काबिले कद्र है, नेकी का जज्बा, ईसार का जज्बा। अल्लाह तबारक व तआला उन चीज़ों में हमें ईसार की तौफीक दे जिनमें ईसार मुस्तहसन है, काबिले तारीफ है, लेकिन उन चीज़ों में हमें ईसार नहीं करना चाहिए जिनमें मुकाबला करने की ज़रूरत है। अल्लाह ताला ने नेकी में मुकाबले करने का हुक्म दिया है, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया वफी ज़ालिका फलयतनाफसिल मुतनाफिसून, ये नेकी ही वो तो मैदान है जिसमें मुकाबला करने वालों को मुकाबला करना चाहिए। तो अगर आप सुन रहे हैं तो आप देखें कि आप इस मुकाबले से पीछे ना हटें और मुकाबला करें, जम के मुकाबला करें और दूसरों को भी मुकाबला करने का मौका दें। जब आप पीछे हट जाएंगे तो दूसरों के लिए मुकाबला कहाँ रह गया, तो उनको आगे बढ़ने का मौका दीजिए कि वो तेज़ी से पहुँचें और वो भी कोई चीज़ खैर की जिसमें अल्लाह की हमद से यह दर्स शुरू होता है, तो उनसे अल्लाह की हमद ना छूटे सुनना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सलातो सलाम ना छूटे सुनना, क्योंकि जब पहले पहुँचेंगे तभी तो हर हर नुक्ता सुनेंगे, जब देर से पहुँचेंगे तो जाहिर बात है बहुत सारे नुकात गायब हो जाएंगे। जज़ाकुमुल्लाह खैर। हमने तो आपको सुनकर अपनी गलतियाँ सुधार ली हैं, जज़ाकल्लाह खैर। फैसल शरीफ साहब लिखते हैं अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह पाक सलामत रखे, दुआ में शामिल रखना। अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आप सबको हक और खैर की हिदायत दे, हक पर इस्तेकामत अता करे और हर शर से अल्लाह हिफाजत अल्लाह महफूज रखे। नहीं आप पहले आए थे, पहले आप का तकल्लुफ तो बहुत मशहूर है और कहते हैं कि इस तकल्लुफ में बड़ा तकल्लुफ में है तकलीफ सरासर, लेकिन कभी कभी बेतकल्लुफ़ी भी तकलीफ़ का ज़रिया बन जाती। फैसल शरीफ साहब, बेशक फैसल शरीफ साहब ने दरूद शरीफ लिखा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ये दीनी मजलिसों का ये बहुत बड़ा फ़ायदा होता है कि हम उसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं और अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशखबरी है। आपने फ़रमाया मन सल्ला अलैहि मरतन वाहिदा सल्लल्लाहु अलैहि अशरा, जो शख्स मुझ पर एक बार सलात भेजता है, दरूद भेजता है, अल्लाह तबारक व तआला उस पर 10 बार सलात भेजता है, 10 बार रहमतें नाजिल फरमाता है। तो जो भी सलात का माना है वो सलात का माना उसे हासिल होता है 10 गुना, अल्लाह एक का 10 देता है। अल्लाह बड़ा करम वाला है, बड़ा सखी है, बहुत देने वाला है अल्लाह ताला। तो ये दीनी मजलिसों के फ़वाइद में से एक है, हदीस की मजलिसों के फ़वाइद में से ये है कि हदीस में बार बार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा होता है और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह करके आप पर सलातो सलाम पढ़ा जाता है। तो एक बहुत बड़ा फ़ायदा है जो दीनी मजलिसों से हमें हासिल होता है। हमारे पास किसी बात की कोई दलील नहीं, जब मैं सड़क पे जा रहा होता हूँ तो दूसरों की गलती भर भी खुद माफ़ी मांग कर चल देता हूँ। जज़ाकल्लाह खैर, जज़ाकल्लाह खैर। लेकिन दलील रखना ये कोई बुरी चीज़ नहीं है, दलील रखना ये आपके बावसूल होने और एक ज़िम्मेदार शख्स होने का सबूत है। आपने घर ख़रीदा, आप जिस घर के मालिक हैं उसकी दलील आपके पास होना चाहिए कि ये घर आपका है। जिस ज़मीन के आप मालिक हैं, जिस गाड़ी के आप मालिक हैं, जिस इल्म के आप मालिक हैं, उसकी सर्टिफिकेट आपको दी जाती है, आपने 10वीं पास किया, 12वीं पास किया, MA किया, PhD किया, दलील के तौर पर, सबूत के तौर पर आपको सनद दी जाती है, तो ये सब दलीलें हैं। आप कागजात रखते हैं घरों के, गाड़ियों के, अपनी मिल्कियत के कागजात रखते हैं, ये सब दलाइल हैं। तो आप अगर एक बावसूल ज़िंदगी गुजार रहे हैं तो आपके पास दलाइल होना चाहिए, बेदलील नहीं होना चाहिए।
और हमारी शरीयत ने हमें दलील दिया है, अल्लाह ताला ने कुरान पाक में दलाइल दिए हैं, अकली दलाइल भी दिए हैं और फितरी दलाइल भी दिए हैं, तबई दलाइल भी दिए हैं, बदीही दलाइल भी दिए हैं और शरई दलाइल भी दिए हैं। हर तरह के दलाइल हमारी शरीयत में मौजूद हैं, मुदल्लल शरीयत है, यूं ही नहीं है। और फुकहाए किराम, उलमाए किराम जब गुफ्तगू करते हैं तो दलाइल के साथ गुफ्तगू करते हैं, तो इसलिए कभी कभी हक छोड़ दिया जाना ये आपकी नेकी की दलील है। यकीनन अगर आप अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स के लिए जन्नत का वादा किया है जो हक पर होते हुए भी झगड़ा करना छोड़ दे। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत का वादा किया है, लिमन तरकल मिराअ वहुवा मुहिक्कुन, वो हक पर है लेकिन झगड़ा करना छोड़ देता है, हुज्जतबाजी नहीं करता, भाई ठीक है आप ही की सही, तो ये तो अच्छाई की दलील है। लेकिन कहीं कहीं नहीं छोड़ा जाता है, बाकायदा दलील दी जाती है और अपनी बात साबित की जाती है। एक शख्स आया और आपके घर पर कब्जा करना चाहता है, आप कह देंगे नहीं भाई ले लो मैं चल रहा हूँ, अल्लाह ने आपको दूसरा घर दिया, वो घर उसको दे दें, उसको तो आपने जरी कर दिया, बदबख्त बना दिया, आपने ढील दे दी, अब दूसरे का घर कब्जा करेगा, एक घर कब्जा करने के बाद फिर तीसरे का, लोग ऐसे ढील देते जाएंगे तब तो पूरी दुनिया में फसाद फैल जाएगा। नहीं, किसी को माफ़ करना है और ढील देना है और नरमी करना है तो इसलिए कि उसकी, जिसमें उसकी भी भलाई हो हमारी भी भलाई हो। इसीलिए अल्लाह ने हर माफ़ी की तारीफ़ नहीं की, अल्लाह ताला ने फरमाया फमन आफा व असलहा फअजरहु अलल्लाह, जो शख्स माफ़ करे और इस्लाह कर दे तो उसका सवाब अल्लाह के ज़िम्मे है। तो माफ़ करने में इस्लाह मकसूद हो, ना कि माफ़ करके हम बिगाड़ दें, तो उस ऐसी जगह पर माफ़ नहीं करना चाहिए, बदला लेना चाहिए। अगर आपके यहाँ ताकत है तो आप बदला लें ताकि वो आइंदा ऐसी हरकत ना करे। तो बहरहाल ये नुक्ते हैं, इंशाल्लाह जो सीखते रहेंगे और सिखाते रहेंगे और ये मजलिसें इंशाल्लाह हम सबको फ़ायदा पहुँचाएँगी। अकबर साहब लिख रहे हैं, शेख साहब ईशा की अजान 7:40 हो जाती है, जो कैलेंडर शेयर हुआ है उसमें 8:10 है, 8:10 है और 7:40 पे ईशा की अजान हो जाती। जी हाँ, जो कैलेंडर है असल में ईशा के वक्त में आधा घंटा बढ़ा दिया जाता है, यहाँ जो हुकूमत की सतह पर कैलेंडर छपता है उसमें आधे घंटे का वक्त बढ़ा दिया जाता है क्योंकि रमज़ान में, ताकि इफ्तारी के बाद लोग थोड़ा सा आराम कर लें, और इसलिए भी कि ईशा को मौखर करके पढ़ना अफजल है। लेकिन जब घरों में सलाह पढ़ना है और अजान का मकसद जमात के लिए बुलाना नहीं बल्कि वक्त बताना मकसद है, तो इसीलिए आधा घंटा पहले ही चूंकि वक्त हो जाता है ईशा का, इसीलिए उसी पर अजान दे दी जाती है। तो अजान जो 7:40 पे हो रही है या कैलेंडर से आधा घंटा पहले जो अजान हो रही है वो बिल्कुल वक्त पे हो रही है, किसी रियायत के बगैर, जो सरकारी रियायत कैलेंडर में है उस रियायत के बगैर वो अजान हो रही है। आपकी बात में वजन है, आप खुश रहें भाई, आप भी खुश रहें, सलामत रहें, सुन रहा हूँ भाई। सफ़ीउर रहमान इस्माइल साहब ने भी सलाम लिखा, उसके बाद में कैसर साहब ने, अभी इफ्तारी में 17 मिनट से हैं, अभी इफ्तारी लग गई है, अब मैं वज़ू को जाऊंगा, दुआ में आप भी होंगे भाई। माशाल्लाह, ये सब ठीक कहा आपने, अल्लाह हाफिज़। अब्दुल गनी साहब लिख रहे हैं, जज़ाकल्लाह खैर शेख साहब, और माशाल्लाह बड़ा अच्छा इख्तिताम हुआ, जज़ाकल्लाह खैरन पे, ये बेहतरीन इख्तिताम है, अल्लाह ताला आपकी दुआ कबूल फरमाए। अकूल कौली हादा वास्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम मिन कुल्ली ज़म्ब फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु हुवल ग़फ़ूरुर रहीम।